بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين ثم أما بعد. انٹرنیٹ کی دنیا میں اہل سنہ والجماعہ کے ہاں بدنام زمانہ جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے تو بغض رکھتا ہے لیکن اہل بدعت بلکہ شرک عقائد تک رکھنے والوں کے لیے ہیلے تراش کر اور مزین کر کے ان سے محبت کا درس دیتے ہوئے اس پر اتحاد امت کا خوبصورت لیبل لگا دیتا ہے. جی ہاں، میری مراد انجینئر محمد علی مرزا جہلمی ہے، جس نے اپنی ایک ویڈیو میں یہ باور کروانے کی کوشش کی ہے کہ ترجمہ قرآن کا تو سبھی صحیح کرتے ہیں، یہ فرقہ پرست اور محض متعصب لوگوں کی ہلائی ہوئی باتیں ہیں کہ فلاں کا ترجمہ نہ پڑھو. مثال کے طور پر وہ بریلوی فرقے کے بانی احمد رضا خان صاحب کے ترجمے کنز الایمان میں سے مثال پیش کرتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ترجمے کی دیگر بدعقیدگی کی غمازی کرنے والی تحریفات پر پردہ ڈالتے ہوئے اسے خوشنما بنا کر پیش کرتا ہے. اس کے زہریلے الفاظ سنیے. کہتا ہے کہ اس حوالے سے یہ علماء ایسے مجرم علماء، علماء کرائم یعنی مجرم علماء، ایک ہیں علماء، علماء پرائم یعنی عزت والے علماء، میں ان کی بات نہیں کر رہا، میں علماء کرائم مجرم علماء جو روکتے ہیں اور وہ کہتے ہیں قرآن کے ترجمے بدل گئے ہیں، وہ جی کچھ سے کچھ بنائے ہیں. میرے بھائیوں، وہ کہتا ہے کہ میرے بھائیوں، میرا یہ چیلنج ہے اس ویڈیو کی وساطت سے کہ قرآن حکیم کے کسی بھی مکتبہ فکر کا آپ ترجمہ اٹھا لیں، ترجمے میں کوئی فرق نہیں ہے کیونکہ اس کا مفہوم سیم نکلتا ہے. تو یہ اس کے الفاظ تھے. پیش خدمت ہے احمد رضا خان بریلوی کے ترجمے کنز الایمان میں اپنی بدعقیدگی کے موافق واضح تحریفات. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عالم الغیب ماننے کا شرکیہ عقیدہ. عالم الغیب ہونا اللہ سبحانہ وتعالی کی خاص صفت ہے جس میں کوئی اس کا شریک نہیں. فرمانے باری تعالی ہیں قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ وَمَا يَشْعُرُونَ اَيَّانَ يُبْعَثُونَ سورة النمل آیت 65. کہو کہ اللہ کے سوا آسمانوں اور زمین میں جو بھی ہیں غیب نہیں جانتے ہیں، وہ شعور بھی نہیں رکھتے کہ کب اٹھائے جائیں گے. غیب کی کنجیاں اسی کے پاس ہیں جسے اس کے سوا کوئی نہیں جانتا. وعندہ مفاتح الغیب لا يعلمها الا هو، اور اسی کے پاس غیب کی چابیاں ہیں، انہیں اس کے سوا کوئی نہیں جانتا. ويعلم ما في البر والبحر، اور وہ جانتا ہے جو کچھ خشکی اور سمندر میں ہے. وما تسقط من ورقة الا يعلمها ولا حبة في ظلمات الارض ولا رطب ولا يابس الا في كتاب مبين، اور کوئی پتا نہیں گرتا مگر وہ اسے جانتا ہے، اور زمین کے اندھیروں میں کوئی دانہ نہیں گرتا مگر اسے جانتا ہے، اور نہ کوئی تر نہ خشک مگر وہ ایک واضح کتاب میں ہے. سورۃ الانعام آیت 59. اور اسے ہر چیز کا علم کامل ہے، جو ہوا، جو ہو رہا ہے، اور جو ہوگا، اور جو نہ ہوا اگر ہوتا تو کیسے ہوتا. الغرض کوئی چیز اس کے علم سے باہر نہیں، بلکہ وہ تو علیم بذات الصدور ہے، یعنی دلوں کے بھید تک جانتا ہے، جس کا تقاضا ہے کہ ہم یہ عقیدہ رکھیں کہ وہ ہمیشہ ہمیں دیکھ رہا ہے، اور ہمارے حالات اور سب باتیں جو ہوئی اور ہوگی وہ علم رکھتا ہے. اسی کو پکاریں، اس سے ڈریں، امید رکھیں، پناہ طلب کریں،
अपनी फरियादें और बिगड़ी बनाने हाजत रवाई मुश्किल कुशाई के लिए बिना किसी शख्सियत के वसीले के बराए रास्त उससे लौ लगाएं और दुआ करें। अलबत्ता अंबिया किराम अलैहिस्सलाम जो गैब की खबरें पहुंचाते हैं वो अल्लाह ताला के मुत्तले करने से उन्हें वही के जरिए इत्तला होती हैं। फरमाया सूरतुल जिन की आयत 26 और 27 में आलिमुल गैबी फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा, वो गैब को जानने वाला है बस अपने गैब पर किसी को मुत्तले नहीं करता। इल्ला मन इर्तदा मिन रसूलिन फइन्नहु यस्लुकु मिन बैन यदैही व मिन खल्फिही रसदा, मगर किसी रसूल को जिसे वो पसंद कर ले बेशक वो इसके आगे और इसके पीछे पहरा लगा देता है। तो कंजुल ईमान में मुत्तले की जगह मुसल्लत तर्जुमा किया है जो अपनी बदअकीदगी की तरफ ही एक इशारा है जिसे दीगर मकामात पर खुलकर बयान करते हैं। बहरहाल गैब पर नबी को मुत्तला किए जाने का तकाजा है उनकी बातों पर ईमान लाया जाए, उनकी इताअत की जाए, उनकी नाफरमानी ना की जाए और अल्लाह की इबादत उनके बताए गए तरीके के मुताबिक की जाए। लिहाजा ये कतअन जायज नहीं। अल्लाह ताला जो कि हकीकी आलिमुल गैब है और अंबिया किराम अलैहिस्सलाम जिन्हें वही के जरिए बाज उमूर गैब पर मुत्तला किया जाता है उन्हें बराबर करार देके आलिमुल गैब माना जाए। फिर इस अकीदे के तहत अंबिया औलिया को पुकारा जाए, फौज शुदगान की तरफ तवज्जो की जाए और उन्हें अपने दिल के हाल और मसाइब पर मुत्तला समझकर अल्लाह ताला के यहाँ वसीला बनाया जाए और उन्हें नजराने और कुर्बानियां पेश की जाएं कि ये शिफात और सिफारिश करके हमारी बिगड़ी बना देंगे, बल्कि ये वादे शिर्क है जिसका रद खुद कुरान मजीद में मौजूद है। फरमाने वाली ताला है यानी नबी से कहा कि खुद बता दें قُلْ لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِي نَفْعًا وَلَا ضَرًّا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ, कहो मैं अपनी जान के लिए ना किसी नफे का मालिक हूँ ना किसी नुकसान का मगर जो अल्लाह चाहे। وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ, और अगर मैं गैब जानता होता तो जरूर भलाइयों में से बहुत ज्यादा हासिल कर लेता और मुझे कोई तकलीफ भी ना पहुंचती। इन अना इल्ला नज़ीरुन वबशीरुन लिक़ौमिन युमिनून, मैं नहीं हूं मगर एक डराने वाला और खुशखबरी देने वाला उन लोगों के लिए जो ईमान रखते हैं। सूरतुल आराफ की आयत 188। बल्कि खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबानी मजीद कहलवा दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहें قُلْ لَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ وَلَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي مَلَكٌ, सूरतुल अनआम की आयत 50। कहो मैं तुमसे नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं और ना मैं गैब जानता हूं और ना मैं तुमसे कहता हूं कि मैं फरिश्ता हूं। तो सीधे तर्जुमे करने के बजाय कि मैं गैब नहीं जानता अपने गलत अकीदे का बचाव करते हुए कि अल्लाह की अता से नबी वली हाजत रवा मुश्किल कुशा और आलमुल गैब होते हैं बावर करवाने की कोशिश की। लिहाजा इसका तर्जुमा यूं किया अहमद रजा खान बरेलवी ने कि तुम फरमा दो मैं तुमसे नहीं कहता मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं और ना ये कहूं कि मैं आप गैब जान लेता हूं और ना तुमसे ये कहूं कि मैं फरिश्ता हूं। इसके अलावा किताब सुन्नत और सीरत में बेशुमार वाकियात हैं जो इस बात पर दलालत करते हैं कि अंबिया किराम अलैहिस्सलाम गैब नहीं जानते बल्कि जो अल्लाह ताला वही के जरिए बातों पर मुत्तला फरमाता है वही जानते हैं। जैसे उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा पर तोहमत लगने का वाकया हदीस जिब्राइल अलैहिस्सलाम में क़यामत के वुकूअ होने का वक्त पूछने पर लाइल्मी का इजहार, 70 कारी सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम को तालीम के गर्ज़ से रवाना करना जिन्हें धोखे से कत्ल कर दिया गया, बरोज़ क़यामत भी अपनी उम्मत के लोगों को पहचान कर हौदे कौसर से पानी पिलाना चाहेंगे तो बाज को रोक दिया जाएगा और बताया जाएगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म नहीं कि आपके बाद इन्होंने क्या क्या बिदआत ईजाद की थी और दीन से फिर गए थे। दीगर अंबिया किराम अलैहिस्सलाम का भी जिक्र है कुरान में, बरोज़ क़यामत अपनी कौम के बाद में मुशरिक हो जाने पर वो लाइल्मी का इजहार करते हुए अर्ज करेंगे, जब तक हम इनमें थे तो मुत्तला थे निगरान थे, जब तू ने वफात दी तो फिर तू ही सब जानता है, तू ही सब जानता था, तू ही आलिमुल गैब है।
जैसा कि फरमाने वाली ताला है सूरतुल मैदा आयत 116 में, وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ, और जब अल्लाह कहेगा ईसा इब्ने मरियम क्या तुमने लोगों से कहा था कि मुझे और मेरी माँ को अल्लाह के सिवा दो माबूद बना लो, قال سبحانك ما يكون لي ان اقول ما ليس لي بحق ان كنت قلته فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا اعلم ما في نفسك, वो कहेंगे तू पाक है, मेरे लिए बनता ही नहीं कि मैं वो बात कहूँ जिसका मुझे कोई हक नहीं, अगर मैंने ये बात कही होती तो यकीनन तू जानता होगा कि तू जानता है जो मेरे नफ्स में है और मैं नहीं जानता जो तेरे नफ्स में है, इन्नका अंता अल्लामुल गुयूब, यकीनन तू ही सब छुपी बातों को बहुत खूब जानने वाला है, मा कुल्तु लहुम इल्ला मा अमरतनी बिही अन अअबुदुल्लाह रब्बी व रब्बकुम وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت انت الرقيب عليهم وانت على كل شيء شهيد, मैंने इन्हें इसके सिवा कुछ नहीं कहा जिसका तूने मुझे हुक्म दिया था कि अल्लाह की इबादत करो जो मेरा रब और तुम्हारा रब है, और मैं उन पर गवाह था जब तक उनमें रहा, फिर जब तूने मुझे उठा लिया तो तू ही उन पर निगरान था और तू हर चीज पर गवाह है, जबकि कंजुल ईमान में अपनी इसी बदअकीदगी का तसव्वुर देने के लिए जा बजा नबी का तर्जुमा ही ये करते हैं, ए गैब बताने वाले नबी, या यूह नबी ए गैब बताने वाले नबी किया है, जैसा कि मसलन सूरत तहरीम की पहली आयत में देखें, ए गैब बताने वाले नबी तुम अपने ऊपर क्यों हराम किए लेते हो वो चीज जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए हलाल की, तो बज़ाहिर तो यूं लगता है कि आलिमुल गैब नहीं बावर करवा रहे बल्कि गैब की खबरें वही के जरिए बताना इसका जिक्र है, लेकिन दर हकीकत वही बदअकीदगी का तसव्वुर देना चाहते हैं, क्योंकि नंबर एक खुद उनका ये मुसल्लम अकीदा है बरेलवियों का, अहमद रजा खान बरेलवी का, और दूसरा ये कि दूसरे मकाम पर जो आगे आएगा वाज़े भी लिखा है कि मा कान व मा यकून का कुल्ली इल्म आपको दिया है, जो हुआ जो होगा, नंबर तीन इसी तरह जाती और अताई की आड़ में जो शिरकी अकायद ये रासिख करते हैं वो भी मालूम मारूफ है कि अल्लाह अपनी सिफात और उलूहियत तक को अपने महबूब बंदों को अता कर देता है, जैसे आलिमुल गैब हाजत रवा और मुश्किल कुशा बना देता है, तो ऊपर तर्जुमा बयान हुआ कि मैं गैब नहीं जानता के बजाय मैं आप गैब नहीं जानता किया है उन्होंने, यही बावर करवाने के लिए कि हाँ अल्लाह की अता से आलिमुल गैब और हाजत रवा मुश्किल कुशा हूं, नऊज़ु बिल्लाह। चौथी बात यह कि अल्लाह ताला के आलिमुल गैब होने का जो तकाजा है कि उसकी इबादत की जाती है, उससे डरा जाता है, उसे पुकारा जाता है, फरियाद की जाती है, वो सब ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी रवा रखते हैं। पांचवी बात यह कि अगर वाकई इस तर्जुमे के अलावा नबी का नबी ही तर्जुमा ना बनता हो, अगर वाकई इस तर्जुमे के अलावा नबी का नबी ही तर्जुमा ना बनता होता तो ये कई मकामात पर नबी का नबी ही तर्जुमा ना करते जो कि उन्होंने किया है, लेकिन बस अपनी बदअकीदगी के जानिब एक इशारा देना और लोगों को पुख्ता करना मकसूद था जब ये गैब बताने वाले जुमले का तकल्लुफ किया गया है। और जो है आपको पता है दूसरे बदअकीदा तारिक जमील साहब भी जब मजार पे गए इसी किस्म के कबर परस्त बरेलियों को खुश करने के लिए ए गैब की खबर बताने वाले नबी इस तरीके से तर्जुमा किया तो नारे बुलंद हो गए, क्यों नबी का तो अगर यही माना है और हर कोई करता है सादा सी बात है तो फिर अलग से ये करने की जरूरत क्या पेश आई, और इससे वो लोग खुश हुए और जोश खरोश पैदा हुआ। तो ये जो मैं बता रहा था कि आप इसकी मिसाल के तौर पे देखें कंजूर ईमान में आयात सूरह आल इमरान आयत 68, अल अहज़ाब 59 और सूरह तलाक की पहली आयत वगैरह। दूसरा अकीदा शिरकी अकीदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर नाजिर है, जहां तक हर जगह जात के एतबार से हाजिर होके वहां का इल्म हासिल करने का ताल्लुक है तो ये सिफत कमाल ही नहीं बल्कि नुक्स है। कमाल तो यह है कि अल्लाह ताला अपने अर्श पे बुलंद रहकर जैसा कि उसकी शान के लायक है हर चीज का इल्म रखता है और अहाता किए हुए हैं, और नाजिर है यानी हर चीज को देख रहा है, लिहाजा इस माने में
अपने इल्म से हाजिर और हर चीज पर नाजिर अल्लाह ताला की खास सिफात है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन सिफात से मुत्तसिफ करना शिर्क है। खुद अल्लाह ताला कई मकाम पे फरमाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिला मौके पर मौजूद ना थे। मसलन फरमाया सूरह अल इमरान आयत 44 में, ذَلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهِ إِلَيْكَ, ये गैब की कुछ खबरें हैं जिन्हें हम तुम्हारी तरफ वही करते हैं। وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ أَيُّهُمْ يَكْفُرُ مَرْيَمَ, और तुम उस वक्त उनके पास ना थे जब वो अपने कलम फेंक रहे थे कि उनमें से कौन मरियम की किफालत करें यानी कुरान दादी। وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ يَخْتَصِمُونَ, और ना तुम उस वक्त उनके पास थे जब वो झगड़ रहे थे। और फरमाया सूरतुल कसस आयत 44 से 46 में, وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ إِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ, और उस वक्त तुम मगरबी जानिब में नहीं थे जब हमने मूसा की तरफ हुक्म की वही की और ना तुम मुशाहिदा करने वालों में से थे। وَلَكِنَّا أَنْشَأْنَا قُرُونًا فَتَطَاوَلَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ وَمَا كُنْتَ ثَاوِيًا فِي أَهْلِ مَدْيَنَ تَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا وَلَكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ, और लेकिन हमने कई नस्लें पैदा की फिर उन पर लंबी मुद्दत गुजर गई और ना तुम अहले मदीन में रहने वाले थे कि उनके सामने हमारी आयात पढ़ते हो और लेकिन हमने ही भेज और लेकिन हम ही भेजने वाले हैं। وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الطُّورِ إِذْ نَادَيْنَا وَلَٰكِن رَّحْمَةً مِّن رَّبِّكَ لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا آتَاهُم مِّن نَّذِيرٍ مِّن قَبْلِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, और ना तुम पहाड़ के किनारे पर थे जब हमने आवाज दी और लेकिन तुम्हारे रब की तरफ से रहमत है ताकि तुम उन लोगों को डराओ जिनके पास उनसे पहले कोई डराने वाला नहीं आया ताकि वो नसीहत हासिल करें। इसी तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अजीम मौजज़ा इसरा मेराज का वाकया भी इस बात पर बिल्कुल वादे दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले से बैतुल मक़द्दस में मौजूद ना थे और फिर आसमानों की सैर, इसीलिए तो ये मौजज़ा है। और मक्का से मदीना तमाम साथियों के बाद हुक्म मिलने पर हिजरत फरमाना फिर इस बात की बिल्कुल खुली दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में हाजिर नाजिर नहीं थे और बाद में अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ सफर की मुश्किलात और खतरात बर्दाश्त करते हुए पहुंचे। यही वजह है कि बदअकीदगी में मुब्तला लोगों की बातें खुद उनकी अकल और अमाल के खिलाफ तक चली जाती हैं। जैसे कहते हैं सरकार की आमद या हुजूर आ गए हैं, मजलिस में सब खड़े हो जाते हैं, हालांकि अगर हमेशा से हाजिर नाजिर हैं इस जगह पर, हमेशा से हाजिर नाजिर हैं तो आमद का क्या माने। चुनाचा अपने इस बुरे अकीदे को साबित करने के लिए तर्जुमे में तहरीफ करते हैं अहमद रज़ा खान कि या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाक शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरा, सूरतुल अहज़ाब आयत 45, ए गैब की खबरें बताने वाले नबी बेशक हमने तुम्हें भेजा हादिर नाजिर और खुशखबरी देता और डर सुनाता। तो यहाँ शाहिद का तर्जुमा अपने अकीदे को साबित करने के लिए हादिर और नाजिर कर दिया, हालांकि शहादत और गवाही के लिए हाजिर और नाजिर होना जरूरी नहीं बल्कि यकीनी खबर जैसे अल्लाह की वही जो रसूलों के जरिए हम तक पहुंची इसकी भी गवाही और शहादत पूरे यकीन और ईमान के साथ दी जाती है। जैसे ईमान बिलगैब है कि अल्लाह की जात को, जन्नत और जहन्नम को बिन देखे मानना और उनकी गवाही देने वाला मोमिन है। और चूंकि बदअकीदगी एक झूठ है और झूठे का हावजा नहीं होता और तजाद भी पाया जाता है, जबकि जो चीज अल्लाह की तरफ से हो तो उसमें कभी तजाद नहीं होता। अल्लाह ताला का फरमान है अफला यतदब्बरून अल-कुरान, क्या ये लोग कुरान पर गौर नहीं करते। वलौ काना मिन इंद गैरिल्लाहि लवजदू फीही इख्तिलाफन कसीरा, अगर ये अल्लाह ताला के सिवा किसी और की तरफ से होता तो यकीनन इसमें बहुत कुछ इख्तलाफात पाते, सूरतुन निसा 82 में। इसीलिए दीगर मकामात पर खुद ही तर्जुमा किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां मौजूद और हाजिर और नाजिर ना थे। इतजाद देखें आप सूरह अल इमरान आयत 44 में क्या तर्जुमा किया इन्होंने, जो अभी हमने आयत पढ़ी थी ज़ालिका मिन अंबाइल गैब नुहीही इलैक, उसका तर्जुमा यह है कि ये गैब की खबरें हैं कि हम खुफिया तौर पर तुम्हें बताते हैं और तुम उनके पास ना थे जब वो अपने कलमों से कुरआन डालते थे कि मरियम किसकी परवरिश में रहें, और तुम उनके पास ना थे जब वो झगड़ रहे थे। इसी तरह सूरतुल कसस की भी आयत 44 में,
यही तर्जमा किया, और तुम तोर की जानेब मगरिब में ना थे जबकि हमने मूसा को रिसालत का हुक्म भेजा और उस वक्त तुम हाजिर ना थे। वमा कुंता मिन शाहिदीन, क्या तर्जुमा किया, और उस वक्त तुम हाजिर ना थे। और शाहिद का आपने देखा पहले क्या तर्जुमा किया है, हाजिर और हाजिर। तो लिहाजा तजादात पर मबनी ये तर्जुमा और ये अकीदा हरगिज भी अल्लाह ताला की तरफ से नहीं हो सकता। तीसरा मशहूर अकीदा शिरकिया अकीदा के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर मिन नूरिल्लाह है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर थे जैसा कि दीगर अंबिया किराम अलैहिस्सलाम हुआ करते थे। सूरतुन नहल 43 में फरमाने वाली ताला है, वमा अरसलना मिन क़ब्लिका इल्ला रिजालन नूही इलैहिम फसअलू अहलज़्ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, और हमने तुमसे पहले नहीं भेजे मगर मर्द ही जिनकी तरफ हम वही करते थे, सो अहले ज़िक्र उलमा से पूछ लो अगर तुम जानते नहीं। सूरतुल काफ की जो आखिर में आयात है 110, قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد, कह दो मैं तो तुम जैसा एक बशर ही हूँ, अलबत्ता मेरी तरफ वही की जाती है कि तुम्हारा माबूद सिर्फ एक ही माबूद है बरहक है। हालांकि मुशरिकीन इस बात को तस्लीम करने से इनकारी होते थे कि रसूल बशर नहीं हो सकता बल्कि उसे नूरी मखलूक फरिश्ता होना चाहिए, जैसा कि सूरह मुमिनून आयत 24 में इनका ये कौल जिक्र है, फरमाने वाली ताला, فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا الا بشر مثلكم يريد ان يتفضل عليكم, तो उसकी कौम में से उन सरदारों ने कहा जिन्होंने कुफर किया कि ये नहीं है मगर तुम्हारे जैसा एक बशर जो चाहता है कि तुम पर बर्तरी हासिल कर ले। ولو شاء الله لانزل ملائكه ما سمعنا بهذا في ابائنا الاولين, और अगर अल्लाह चाहता तो जरूर कोई फरिश्ते उतार देता, हमने तो ये बात अपने पहले बाप दादा में नहीं सुनी। तो हालांकि अल्लाह ताला ने फरिश्तों को आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करवाया था जो उनकी फजीलत की दलील है, नसारा की तरह मुबालगा करके बाज लोग ये अकीदा रखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नूर का टुकड़ा है और नूर मिन नूरिल्लाह है, जैसा कि नऊज़ु बिल्लाह नसारा ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का जुज़ और हिस्सा और बेटा कहते हैं। आप देखते होंगे अजान से पहले भी बिदअती दुरूद सलाम सलातो सलाम अलैका या नूर मिन नूरिल्लाह कहते हैं। हालांकि अल्लाह ताला का फरमान है सूरतुल ज़ुख़रुफ़ आयत 15 में, वजअलू लहु मिन इबादिही जुज़अ, और उन्होंने उसके लिए उसके बाज़ बंदों को जुज़ बना डाला। इन्नल इंसाना लकफूर मुबीन, बेशक इंसान यकीनन सरीह नाशुकरा है। और सूरह इख़लास सभी ही को याद है, जानते हैं, लम यलिद वलम यूलद, ना उसने किसी को जना और ना वो जना गया। सूरतुल इख़लास। तो जो हदीस पेश की जाती है कि ए जाबिर, अल्लाह ने सबसे पहले तेरे नबी के नूर को पैदा किया अपने नूर से, फिर उससे सारी कायनात को पैदा किया वगैरह, ऐसी जो हदीस है जिसे मुसन्नफ़ अब्दुल रज़ाक की तरफ झूठा मनसूब किया जाता है, जबकि दर हकीकत ये गाली सूफियों की ईजाद करदा मन घड़त हदीस है जो जाहिल अवाम में मशहूर है, जिसकी कोई असल नहीं। इसके लिए आप देखें जो सऊदी अरब की फतवा कमेटी का फतवा रकम 7529, जिसका तर्जुमा हमारी वेबसाइट पर भी है। चुनाचा मुशरिकीन ने बशर माना जो कि हकीकत है, लेकिन नबी नहीं जो कि कुफर है, जबकि इन्होंने क्या किया, इन्होंने नबी माना लेकिन बशर नहीं जो कि कुरानी आयात का वाज़े इनकार है। अगर ये नूरी मखलूक मानते हैं तो भी तौहीन है, क्योंकि फरिश्ते नूरी मखलूक हैं और बनी आदम के पैगम्बरों को उन पर फजीलत दी गई, सजदा तक करवाया गया। और अगर कहते हैं नहीं नूरी मखलूक नहीं बल्कि खालिक वाला नूर, तो नऊज़ु बिल्लाह, यही तो तमाम लोगों के नजदीक शिर्क है कि अल्लाह की सिफत नूर में किसी को हिस्सा दार और शरीक बना दिया गया। तमाम रसूल बशर ही हुआ करते थे। सूरह इब्राहिम के आयत 11 में फरमाने वाली ताला है, قالت لهم رسلهم ان نحن الا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده, उनके रसूलों ने उनसे कहा हम नहीं है मगर तुम्हारे जैसे बशर ही, और लेकिन अल्लाह एहसान करता है अपने बंदों में से जिस पर चाहे। अब कंजुल ईमान का तर्जुमा देखें, उनके रसूलों ने उनसे कहा हम हैं तो तुम्हारी तरह इंसान मगर अल्लाह अपने बंदों में जिस पर चाहे एहसान फरमाता है। अल्लाह ताला बशरी को रसूल बनाता है,
मा काना लिबशरिन अन युतीहु अल्लाहु अल-किताब वल-हुक्म वन-नबुव्वत थुम्मा यकूल लिन-नासि कूनु इबादन ली मिन दूनिल्लाह, सूरह इमरान 79 में। और कंजुल ईमान का तर्जुमा देखें, उसी में भी उसमें भी यही है कि किसी आदमी का ये हक नहीं कि अल्लाह उसे किताब और हुक्म पैगंबरी दे, फिर वो लोगों से कहे कि अल्लाह को छोड़कर मेरे बंदे बन जाओ। तो इनके मुतालबे पर फरिश्ते भेजता तो वो भी बशर बनाकर, तो वो इसी शुबे में पड़े रहते हैं। फरमाने वाली ताला है, وقالوا لولا انزل عليه ملك ولو انزلنا ملكا لقضي الامر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا ولا لبسنا عليهم ما يلبسون, سورة انعام آیت 8 اور 9 میں۔ اور ترجمہ کنزل ایمان کا یہ آپ دیکھ لیں، اور بولے ان پر کوئی فرشتہ کیوں نہ اتارا گیا، اور اگر ہم فرشتہ اتارتے تو کام تمام ہو گیا ہوتا، پھر انہیں مہلت نہ دی جاتی، اور اگر ہم نبی کو فرشتہ کرتے جب بھی اسے مرد ہی بناتے اور ان پر وہی شبہ رکھتے جس میں اب پڑے ہیں۔ یعنی رسولوں کی بشریت سے فرار و انکار ممکن ہی نہیں، چنانچہ جہاں بشریت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی زبانی تسلیم کروایا گیا، وہاں ترجمے میں اس سے بچنے کی کوشش کرتے ہوئے صاحب کنز الایمان احمد رضا خان بریلوی کی طرف سے مغالطہ دینے کی کوشش کی گئی، جیسا کہ سورہ کہف کی آیت ابھی میں نے پڑھی، قل انما انا بشر مثلکم، تم فرماؤ ظاہر صورت بشری میں تو میں تم جیسا ہوں۔ اس میں بھی یہی نکات جیسے پہلے ہم نے ذکر کیے، ایک تو یہ کہ اپنے باطل عقیدے کا بچاؤ کہ ظاہراً بشر دکھ رہا ہوں لیکن اصلا نور ہوں، دوسری یہ کہ حالانکہ کسی نبی کا انسان ہونا یہ شرف و عظمت ہے، جبھی تو لوگ ان کی پیروی کر سکیں گے، ورنہ عذر پیش کریں گے یہ تو انسان نہیں، ہم کہاں ان کے نقش قدم پر چل سکتے ہیں۔ قرآنی آیات موجود ہیں کہ ہم نے اسی مقصد کے تحت فرشتوں کے بجائے انسانوں میں انسان ہی کو نبی بنا کر بھیجا۔ فرمانے والی تعالیٰ سورۃ الاسراء آیت 90-95، وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا، مختلف مطالبے کیے جو انسانی بساط سے بالا تر تھے، اور انہوں نے کہا ہم ہرگز تجھ پر ایمان نہ لائیں گے یہاں تک کہ تو ہمارے لیے زمین سے کوئی چشمہ جاری کرے، اور تکون لکا جنت من نخیل وعنب فتفجر الانہار خلالها تفجیرا، یہاں تیرے لیے کھجوروں اور انگور کا ایک باغ ہو پس تو ان کے درمیان خوب نہریں جاری کر دیں، او تسقط السماء کما زعمت علینا کسفا او تأتی باللہ والملائکت قبیلا، یہ آسمان کو ٹکڑے کر کے ہم پر گرا دیں جیسا کہ تُو نے دعویٰ کیا ہے، یا تو اللہ اور فرشتوں کو سامنے لے آئے، اور یکون لک بیت من زخرف او ترقى فی السماء، یا تو آسمان میں، یا تیرے لیے سونے کا ایک گھر ہو یا تو آسمان میں چڑھ جائے، بلکہ یہ سب کرنے کے بعد بھی ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت الا بشرا رسولا، کہ اور ہم تیرے چڑھنے کا بھی یقین نہیں کریں گے، ہرگز یقین نہیں کریں گے یہاں تک کہ تو ہم پر کوئی کتاب اتار لائے جسے ہم پڑھیں، تم کہو میرا رب پاک ہے، سبحان اللہ، میرا رب پاک ہے، میں تو ایک بشر کے سوا کچھ نہیں، جو رسول ہے، ایسا بشر جو رسول ہے اس کے سوا میں کچھ نہیں۔ وما منع الناس ان يؤمنوا اذ جاءهم الهدى الا ان قالوا ابعث الله بشرا رسولا قل لو كان في الارض ملائكه يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا، تم اور لوگوں کو کسی چیز نے نہیں روکا کہ وہ ایمان لائیں جب ان کے پاس ہدایت آئی، مگر اس بات نے کہ انہوں نے کہا کہ اللہ نے ایک بشر کو پیغام پہنچانے والا بنا کر بھیجا ہے، کہہ دو اگر زمین میں فرشتے ہوتے جو مطمئن ہو کر چلتے پھرتے تو ہم ضرور ان پر آسمان سے کوئی فرشتہ پیغام پہنچانے والا اتارتے۔ تو یہ دوسری بات تھی۔ تیسری بات یہ کہ ہاں، البتہ بشریت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر انبیاء کرام علیہ السلام دوسرے انسانوں سے کامل اعلیٰ و اشرف ہوتے ہیں، اس کا تو کوئی انکار ہی نہیں۔ ہاں یہ بدعقیدہ لوگ صحیح العقیدہ لوگوں کو بدنام کرنے کے لیے مغالطہ دیتے ہیں، دیکھو بالکل ہر چیز میں اپنے جیسا سمجھتے ہیں۔ چوتھی بات یہ، بلکہ ان کے اپنے اس عقیدے کے مطابق بھی ان کا ترجمہ خود گستاخی پر مبنی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کافروں مشرکوں
और आम लोगों को कह रहे हैं जाहिर सूरत बशरी में तो मैं तुम जैसा हूँ, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत खूबसूरत हुस्न का पेकर थे। एक तरफ तो ये गुलू में पता नहीं क्या क्या नाते पढ़ते जाते हैं, चांद सूरज और क्या क्या कहते हैं, दूसरी तरफ उनके आला हजरत कह रहे हैं जाहिर सूरत बशरी में तो मैं तुम जैसा हूँ काफिरों और मशरिकों को। जरा बातिल अकीदा, सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर पैदा हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सितारा थे। सूरत नजम की वाज़े और सीधा तर्जुमा कि अल्लाह ताला ने सितारे की कसम खाई में खुल्लम खुल्ला तारीफ करते हुए तर्जुमा करते हैं, वह नजम इदा हवा, उस प्यारे चमकते तारे मोहम्मद की कसम जब ये मेराज से उतरे। जी हाँ, आपको हैरानगी होगी, कोई तफसीर नहीं बल्कि महज तर्जुमा है, आम इंसान भी देख सकता है कि इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मेराज के अल्फाज ही नहीं। हाँ, आगे आयात इसी मुतालिक है, हम मानते हैं जो तस्वीर में बयान होती हैं, मगर अल्फाज का तर्जुमा ही इस तरह कर देना, इसका सीधा तर्जुमा यह है कसम है सितारे की जब वो गिरे। दरअसल दीगर तहरीफात की तरह ये भी उनकी बदअकीदगी और खुराफात की गुमाजी करता है, जो एक बातिल और मनगढ़ंत रिवायत इस किस्म के बदअकीदा गाली लोग पेश करते हैं कि कायनात से पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर बनाया गया, फिर उससे सबको पैदा किया गया। इसी तरह जिब्राइल अलैहि सलाम से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी उम्र पूछी तो एक सितारे के देखने का हवाला दिया कि इतने हजार हा बरस के बाद वो एक बार तुलू होता है और इतने हजार बार उसे देखा है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हें पता है वो सितारा कौन था, वो सितारा मैं था। और ये झूठी बिल्कुल जो है हदीस, इस गुमराह कुन मनगढ़ंत रिवायत के अल्फाज जो के जाहिल सूफियों में आम है, वो आप जो है हमने ये आर्टिकल के सूरत में ही पोस्ट किया है, आप उधर देख सकते हैं इंशाल्लाह। तो हालांकि किताब सुन्नत से जो सबसे पहली मखलूक के बारे में मिलता है वो पानी अर्श और कलम है। अल्लाह ताला का फरमान, वहुवा अल्लज़ी खलक़ अस्समावाति वल अर्ध फी सित्तति अय्यामिन वकाना अर्शुहु अलल माई लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, सूरह हूद की सातवीं आयत। और वही है जिसने आसमानों और जमीन को छह दिनों में पैदा किया और उसका अर्श पानी पर था, ताकि वो तुम्हें आजमाए कि तुम में से कौन अमल में ज्यादा अच्छा है। इमरान बिन हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कायनात में सबसे पहले जो था उसके बारे में पूछा गया तो फरमाया, कान अल्लाहु वलम यकुन शैउन क़ब्लहु वकान अर्शु अलल मा, अल्लाह था और कोई चीज नहीं थी और उसका अर्श पानी पर था। थुम्मा खलक़ अस्समावाति वल अर्ध, फिर उसने आसमान और जमीन को पैदा फरमाया, वकतबा फिल ज़िक्री कुल्ल शैइन, और लोहे महफूज में हर चीज को लिख दिया। सही बुखारी की रिवायत है। इसके बाद कलम को पैदा करके सब कुछ लिखने का हुक्म दिया, इन्ना अव्वल मा खलक अल्लाहु अल-क़लम फ़क़ाल लहु उक्तुब फ़क़ाल रब्बी माज़ा अक्तुबु क़ाल उक्तुब मक़ादीर कुल्ली शैइन हत्ता तक़ूम अस-सा'ह। ये सुनन तिर्मिज़ी और अबू दाऊद की सही रिवायत है कि बेशक अल्लाह ताला ने कलम को पहले पहल पैदा किया तो उसे हुक्म दिया कि लिख, उसने अर्ज की ए रब क्या लिखूं, फरमाया था कयामत तमाम चीजों की तकदीर लिखो। गलत अकीदा, ये कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ही बनी है। इसी के अक्कासी अपने इस बातिल और तहरीफी तर्जुमे में करते हैं। खलक़ल इंसान सूरह रहमान के शुरू में है, आयत नंबर 3, जिसका सीधा साधा तर्जुमा है कि उसने इंसान को पैदा किया। और आला हजरत तर्जुमा करते हैं, इंसानियत की जान मोहम्मद को पैदा किया। अब ये जान मोहम्मद वगैरह किन अल्फाज का तर्जुमा है? इस तहरीफ के पीछे वही मनघड़त हदीस पर मबनी अकीदा कार फरमा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजह वजूद कायनात हैं। शेख अब्दुल अजीज बिन अब्दुल्ला बिन बाद रहमहुल्लाह से सवाल हुआ कि बात बिल्कुल जानी मानी और जबान ज्यादा आम हो चुकी है, गोया कि ये कोई बदही अकीदा है कि बिलाशुबा ये दुनिया व माफिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पैदा की गई है, अगर आप ना होते तो ये ना पैदा होती, अगर आप ना होते तो ये ना पैदा होती, ना इसका कोई वजूद होता। हम आप फ़ज़ीलतुश्शेख से अपने इस सवाल का जवाब दलील के साथ चाहते हैं, आया वाकई ऐसा है जैसा कि कहा जाता है? वो जज़ाकुमुल्लाह खैरन।
शेख फरमाते हैं इसके जवाब में, ये बाज़ अवामुन्नास का कौल है जो कुछ समझ बूझ नहीं रखते। बाद लोगों का ये कहना कि दुनिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बनाई गई है, अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना होते तो ये दुनिया ही ना पैदा की जाती और ना ही लोगों को पैदा किया जाता। ये बिल्कुल बातिल बात है जिसकी कोई असल नहीं है, फासिद कलाम है। खुद हमारे यहां जो है जाहिलों की तरह बिल्कुल यकीनी तौर पे इसे बेदरेग अलकाब और नातों वगैरह में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे आका इनामदार, वजह वजूद कायनात। ये नाते आप सुनते होंगे, एक है तेरा वजूद है वजह वजूद कायनात। या जो मशहूर कवाली है शब से अटी हुई, तेरे लिए ही दुनिया बनी है नीले गगन की चादर सजी है, तू जो ना था दुनिया थी खाली सारे नबी तेरे दर के सवाली। नाऊज़ु बिल्लाह। तो शेख इब्न बाज़ रहमतुल्लाह आगे फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने ये दुनिया इसलिए पैदा की कि अल्लाह ताला की मार्फत हो और उस सुभानहु ताला के वजूद को जाना जाए और ताकि उसकी इबादत की जाए। इस दुनिया को पैदा किया और मखलूकात को ताकि उसे इसके असमा व सिफात और इसके इल्म व फजल से जाना जाए। ताकि इस अकेले की बिला शिरकत इबादत की जाए और उस सुभानहु तआला की इताअत की जाए, न मोहम्मद के लिए, न ही नूह, न मूसा और न ईसा अलैहिस्सलाम के लिए, और न ही उनके अलावा दीगर अंबिया किराम के लिए, बल्कि अल्लाह ताला ने मखलूक को अकेले उसकी बिला शिरकत इबादत के लिए पैदा फरमाया। अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया और तमाम मखलूकात को अपनी इबादत के लिए, इबादत तअज़ीम के लिए और इस बात के लिए पैदा फरमाया कि लोग जान लें कि वो बेशक हर चीज पर कुदरत रखता है और बिलाशुबा वो हर चीज पर कादिर है और यकीनन वो हर चीज का इल्म रखता है। जैसा कि अल्लाह सुभानहु तआला का फरमान है, वमा खलक्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, सूरह ज़ारियात आयत 56। मैंने जिन और इंसानों को पैदा नहीं किया मगर सिर्फ इसीलिए कि वो मेरी इबादत करें। बस अल्लाह ताला ने वाज़ेह फरमा दिया कि बेशक उसने इन्हें इसलिए पैदा किया था कि वो उसकी इबादत करें, ना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन जुमला दीगर मखलूकात की तरह अपने रब की इबादत के लिए ही पैदा फरमाए गए। अल्लाह ताला का फरमान है, वअबुद रब्बका हत्ता यअतियकल यकीन, सूरतुल हजर 99। और अपने रब की इबादत करो यहां तक कि तुम्हारे पास यकीन यानी मौत आ जाए। और अल्लाह ताला सूरतुत तलाक में फरमाता है, उसकी आखिरी आयत में, आयत नंबर 12 में, अल्लाहुल्लज़ी खलक़ सब्अ समावाति व मिनल अर्ज़ि मिथलहुन, अल्लाह वो है जिसने सात आसमान पैदा किए और जमीन से भी उसकी मानिंद उसी की तरह, यतनज़्ज़लुल अम्रु बैनहुन्ना लितअलमू अन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन क़दीरुन व अन्नल्लाहा क़द अहाता बिकुल्ली शैइन इल्मा, और इनके दरमियान हुक्म नाजिल फरमाता है ताकि तुम जान लो कि बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर भरपूर कुदरत रखने वाला है और ये कि बेशक अल्लाह ने यकीनन हर चीज को इल्म से घेर रखा है। और उस सुभान व तआला ने फरमाया सूरत साद आयत 27 में, वमा खलकना समाअ वल अर्ध वमा बैनहुमा बातिला, और हमने आसमान और जमीन को और उन दोनों के दरमियान की चीजों को बेकार पैदा नहीं किया। अल्लाह ताला ने मखलूक को इसलिए तखलीक फरमाया है कि वो उसकी इबादत करें, उन्हें हक के लिए और बरहक पैदा फरमाया ताकि उसकी इबादत इताअत और ताज़ीम हो, और ताकि जान लिया जाए कि बेशक वो हर चीज पर कादिर है और ये कि सब काम वही करता है। चुनाचा ऐसा ये बातें जो आपने सुनी हैं महज बातें हैं जिनकी कोई असास नहीं। अल्लाह ने मखलूक को ना जिन को ना इंस को ना ही आसमान और जमीन या उनके अलावा तमाम चीजों को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पैदा फरमाया और ना ही आपके सिवा दीगर रसूलों के लिए, बल्कि उसने सिर्फ और सिर्फ मखलूक को इसलिए पैदा फरमाया या इस दुनिया को तख्लीक फरमाया कि उस अकेले की बिला शिरकत इबादत हो और ताकि वो अपने आसमान सिफात से जाना जाए। यही बात हक है और इसी पर दलाइल दलालत करते हैं। अगरचे
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशरफुन नास हैं, तमाम लोगों में सबसे अफजल, खातमुल अंबिया और सैयद औलाद आदम हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने खुद उन्हें भी अपने रब की इबादत करने के लिए पैदा फरमाया और दीगर लोगों को भी कि वो अपने रब की इबादत करें। उन्हें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पैदा नहीं फरमाया, अगरचे आप तमाम लोगों से अफजल हैं। इस बात को अच्छी तरह से समझ लें और दूसरों तक पहुंचा दें ऐसाई, क्योंकि बहुत अहम मसला है और इसमें ऐसे लोग भी मुतला हो गए जो इल्म की तरफ मंसूब होते हैं। जाहिलों और गाली लोगों में से कि जिनके पास हकीकी इल्म में से कुछ नहीं, और ये बात आम आवाम पर मामले को मुश्तवा कर देती है कि जिनके पास कोई इल्म नहीं। हालांकि जो अहले इल्म बसीरत हैं वो अच्छी तरह से जानते हैं कि ये बात बिल्कुल बातिल है और अल्लाह ताला ने बेशक मखलूक को अकेले उसकी बिला शिरकत इबादत के लिए और ताकि उसे उसके नामों और सिफात से जाना जाए, और ये कि बेशक वह हकीम व अलीम है, समीउ व मुजीब है, और वह अलीम और अला कुल्ली शैइन क़दीर है, और यकीनन वो अपनी ज़ात, असमा व सिफात व अफ़आल में कामिल है। इन बातों की माफ़त के लिए पैदा फरमाया। तो ये शेख का फतवा था शेख इब्ने बाज़ रहमहुल्लाह का। इसी तरह सऊदी अरब की फतवा कमेटी जो बड़े उलमा किराम पर मुश्तमिल है, उनसे भी पूछा गया, क्या ये कहा जा सकता है कि बेशक अल्लाह ताला ने आसमानों और जमीन को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पैदा फरमाया है, और इस बात का क्या माना है, लौला का लमा खुलिकल अफलाक, अगर तुम ना होते तो ये कायनात भी पैदा ना की जाती। और इसके अलावा ये अल्फाज भी मशहूर हैं इसके कि लौला का लमा खलकतुल अफलाक, अगर आप ना होते तो मैं कायनात पैदा ना करता। तो शेख अलबानी असिलसिला दईफा में फरमाते हैं कि इसकी कोई असल मौजूद नहीं। तो सवाल ये किया गया, क्या असलन ये कोई हदीस है और ये सही है या नहीं, इसकी हकीकत हमारे लिए वादे फरमाए। तो फतवा कमेटी सऊदी अरब ने जवाब दिया कि आसमान और जमीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पैदा नहीं किए गए, बल्कि इस चीज के लिए पैदा किए गए हैं जिसका जिक्र खुद अल्लाह ताला ने अपने फरमान में किया, वही सूरह तलाक की आयत कि अल्लाह वो है जिसने सात आसमान पैदा किए और जमीन में से भी इसी की तरह मानिंद उसकी मानिंद, इनके दरमियान हुक्म नाजिल होता है ताकि तुम जान लो कि बेशक अल्लाह हर चीज पर भरपूर कुदरत रखने वाला है, और यह कि बेशक अल्लाह ने यकीनन हर चीज को इल्म से घेर रखा है। अलबत्ता जो हदीस सवाल में मज़कूर है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ बांधा गया है जिसकी सेहत की कोई असास नहीं। तो यहां ये फतवा खत्म हुआ। आगे इल्म गैब माकान वमा यकून, यानी जो हुआ जो होगा सबका कुल्ली इल्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मानने का शिरकिया की था, चुनाचा इसी की अक्कासी करते हैं। सूरह रहमान ही में शायद के बाद फरमाने इलाही है, ये जो अभी हमने पढ़ी खलकल इंसान, अल्लमहुल बयान सूरह रहमान की चौथी आयत, जिसका नहायत सहल और सीधा तर्जुमा क्या है, उसे बयान सिखाया या उसे बात करना सिखाया है इंसान को। आला हजरत कंजुल ईमान में अहमद रजा खान बरेलवी तर्जुमा करते हैं, माकान व मा यकून का बयान उन्हें सिखाया, मगर अपने शिरकिया अकीदे जिसमें वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आलिम गैब और मुख्तार कुल मानते हैं, लिहाजा इसी वजह से वो हमें हमेशा देख रहे हैं और हमारी फरियाद सुनकर हाजत रवाई मुश्किल कुशाई करते हैं। हालांकि अजवाब से वालातर ये सब अल्लाह ताला की सिफात हैं, और किसी मखलूक के साथ ये सलूक करना उसे अल्लाह का शरीक बनाना है। इसी तरह का लफ्ज अपनों की माफी इन्होंने इस्तेमाल किया। अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम जो कुछ अल्लाह की तरफ से वही पहुंचाते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि इसमें वो बिल्कुल मासूम अनिल खता हैं। उनकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ताला ने लिया है, गलती से महफूज रखता है, हो जाए तो फौरन इस्लाह फरमा देता है। ये किताब सुन्नत से साबित हर मुसलमान का अकीदा है, लेकिन गुलू में मुबतला लोग अपनी दानिश में हर चीज को गोया के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के खिलाफ समझ कर अपनी सी तावीलात करके किताब सुन्नत की तहरीर से भी बाज नहीं आते कि बस किसी तरह रसूलों को माफोकुल फितरत और माफोकुल बशर हस्ती साबित किया जाए, जिसे उन्हें इंसान कहना, उनका साया होना या उनकी वफात हो जाना, भूल चूक हो जाना जिस पर अल्लाह की तरफ से फौरन इसलाह हो जाती है वगैरह। ये किताब सुन्नत से साबित शुदा बातें
जो रिसालत पर ईमान लाने में शामिल है नहीं मानते और उसे बेअदबी और गुस्ताखी समझते हैं। लिहाज़ बिल्लाह, सूरतुल अंबिया ही में अल्लाह ताला ने वादे फरमा दिया कि अंबिया किराम अलैहिस्सलाम क्या होते हैं। चुनाचा आयत नंबर 7 और 8 में फरमाया, وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ। और हमने तुमसे पहले ना भेजे मगर मर्द जिन्हें हम वही करते हैं, तो ए लोगो इल्म वालों से पूछो अगर तुम्हें इल्म ना हो। وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ। और हमने उन्हें खाली बदन ना बनाया कि बस बदन हो कि जो खाना ना खाएं और ना वो दुनिया में हमेशा रहें। ये चीजें भी नहीं है। और ये जो तर्जुमा मैंने आपके सामने पेश किया खुद कंजुल ईमान का है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब नमाज की रकातों में भूल हो गई तो फरमाया, इन्नमा अना बशर मिथलुकुम अंसा कमा तंसौन फाइदा नसीतु फदक्किरूनी। ये सही बुखारी और सही मुस्लिम की रवायत है कि मैं तो तुम्हारे जैसा एक इंसान ही हूं, जिस तरह तुम भूलते हो मैं भी भूल जाता हूं, इसलिए जब मैं भूल जाया करूं तो तुम मुझे याद दिला दिया करो। और जिस बदअकीदगी के नकायस हमने पहले भी जिक्र किए, लिहाजा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कभी भूल चूक हो जाना जिस पर अल्लाह ताला की तरफ से फौरन तनबीह कर दी जाए, ऐसा तो किताब सुन्नत से साबित है। जैसे जंगी कैदियों को कत्ल के बजाय माल लेकर छोड़ने पर सूरतुल अनफाल की आयत 67-68 और इसकी तफसील आप सही मुस्लिम की हदीस में देख सकते हैं 4588 किताबुल जिहाद उस्सियर 18वां जो बाब है, अल इमदाद बिल मलाइकाति फी ग़ज़वति बदर व इबाहतिल ग़नाइम में, और सूरह अबसा का शान नुज़ूल देखा जा सकता है। मगर इसे नामुमकिन तसव्वुर करते हुए आयत का अपनी मर्जी से माना मफ़हूम ही बदल देना इसी बदअकीदगी का शख्साना है। अल्लाह ताला का फरमान सूरह ग़ाफ़िर की आयत 55 में कि फ़ास्बिर इन्ना वअदल्लाहि हक, बस सबर करो यकीनन अल्लाह का वादा सच्चा है, वस्तग़फिर लिज़म्बिक और अपने गुनाह की बख्शिश मांगो, वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका बिल अशी वल इबकार और दिन के पिछले और पहले पहर अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह करो। तो कंजुल ईमान का आप तर्जुमा देखें तो ए महबूब तुम सबर करो, बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, और अपनों के गुनाहों की माफी चाहो, अपनी नहीं अपने उम्मत के लोगों की, और अपने रब की तारीफ करते हुए सुबह और शाम उसकी पाकी बोलो। जैसा कि मुफस्सरीन फरमाते हैं कि इस्तग़फार सिर्फ गुनाहों की सूरत में लाज़मी नहीं, वैसे भी एक इबादत और क़ुर्ब इलाही का जरिया है और उम्मत को तालीम के लिए भी है। आप तफ़सीर क़ुरतुबी वगैरह देख सकते हैं। तो इसके अलावा इसके मजीद फवायद हैं, जैसे मुश्किलात में आसानी और ऐसी जगह से रिस्क मिलना के वहमोगुमान भी ना हो। और अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम की तो ये शान है कि वह भरपूर इबादत करके और बुराइयों से बचकर भी समझते हैं कि अल्लाह के एहसानात का हक अदा ना किया हो। ये उनकी तवाज़ और इनकिसारी है जो बुलंदी दर्जात का सबब है। जैसे मशहूर हदीस शफात में जो कि बुखारी वगैरह में है, उलुल आजम पैगंबर तक सिफारिश के लिए हिम्मत नहीं करेंगे अपना उधर कोताही का हवाला देकर, हालांकि अल्लाह ताला की तरफ से बख्शी जा चुकी और कुछ तो नाफरमानी भी नहीं थी, मगर कमाल खशियत और तवाज़ो में वो उसे तकसीर और उज़्र समझते थे। जैसा कि आदम अलैहिस्सलाम अपनी गलती का हवाला देंगे और इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने 3 कदीबात का, हालांकि वो मारीज थे और अल्लाह की दात के लिए थे। सही बुखारी और मुस्लिम में हदीस मौजूद है। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब हवाला भी दिया गया कि आप इतनी रात क़याम फरमाते हैं कदम मुबारक सूज जाते हैं, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो अगला पिछला सब माफ है, तो जवाब फरमाया, अफला अकून अब्दन शकूरा, तो फिर क्या मैं शुक्रगुजार बंदा ना बनूं। ये भी सही बुखारी मुस्लिम की रवायत है। तो इसी हदीस से समझ लें कि अपने गुनाह की बख्शिश तलब करना शुक्रगुजारी के बाब में भी है। इसी तरह इस्तग़फार जैसी अजीम इबादत और कुर्बत से अल्लाह ताला अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के दिलों की मजीद तथहीर फरमाता और निखार पैदा करता है। जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इन्नहु लयुगानु अला कल्बी व इन्नी लास्तग़फिरुल्लाह फिल यौमी 100 मर्रा, कि मेरे दिल पर पर्दा हो जाता है और मैं अल्लाह से हर रोज 100 बार मगफरत मांगता हूं। ये सही मुस्लिम की रवायत है। इसकी तशरीह में शेख अब्दुल मोहसिन रब्बा
हफिज़ुल्लाह फरमाते हैं कि युगान की तफसीर पर्दा हो जाने से की गई है और कहा गया इससे मकसूद ये है जो सहू कभी आपसे हो जाता है। तो बिलाशुबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दिन में 70 मरतबा इस्तग़फ़ार फरमाते हैं, हालांकि आप तो अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके अगले पिछले सब गुनाह माफ हैं सलावातुल्लाहि वसलामुहु व बरकातुहु अलैह। जहां तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तग़फ़ार करने यानी बख्शिश तलब करने की तौजीह का ताल्लुक है और क्या यह इस मसले में दाखिल है कि अंबिया किराम अलैहिस्सलाम से भी गुनाहों का वुकूह होता है, तो इसमें यह है कि उलमाए किराम का इत्तफाक है कि बिलाशुबा उनसे कबीरा गुनाह तो नहीं होते, अलबत्ता सगीरा के ताल्लुक से अहले इल्म में इख्तलाफ है और जो उसको साबित मानने के कायलीन हैं वो कहते हैं इसके नतीजे में उनके कमाल में इजाफा होता है। इस जाविये से कि वो इस्तग़फ़ार करते और दुआएं करते हैं और अल्लाह ताला उनकी शान बुलंद फरमाता है, उनकी कदर और मंजिलत को ऊंचा करता है। और उलमा में से ऐसे भी हैं जो कहते हैं उनसे कभी खिलाफ अवला काम हो जाता है जिसमें वो बातें हैं जिन पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान मजीद में खिताब किया गया, जैसा कि नाबीना सहाबी का किस्सा सूरत अबासा में, इसी तरह से ग़ज़वा बदर के कैदियों का जो मामला हुआ था और दीगर बातें जो कुरान में आई कि जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खिताब किया गया था। ये भी कहा गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तग़फ़ार करना अल्लाह की इबादत में से है, इसी तरह से उम्मत की तालीम में से है कि वो भी ऐसा करें। इस तरह के जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल होने के बावजूद इस्तग़फ़ार करते हैं तो तुम्हारे लिए आला नमूना और क़ुदवा है, जबकि ये लोग गुनाह करते हैं और बख्शिश तलब करने के मोहताज हैं, उनके लिए इसमें आला नमूना अल्लाह ताला के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो ये बात सुनन अबी दाऊद की शर्ह में शेख अब्दुल मोहसिन अब्दाद हफिज़ुल्लाह ने फरमाई। इसी तरह सूरतुल फतह ने फरमाया पहली दूसरी आयत में इन्ना फतहना लक फतहम मुबीना, बेशक हमने तुम्हें फतह दी खुली फतह, लियाग़फिर लक अल्लाहु मा तक़द्दम मिन ज़म्बिक व मा तअख़्खर, ताकि अल्लाह ताला तुम्हारे लिए बख्श दे तुम्हारे गुनाह में से जो हो अगले और पिछले। कंजुल ईमान का तर्जमा क्या है? ताकि अल्लाह तुम्हारे सबब से गुनाह बख्शे तुम्हारे अगलों के और तुम्हारे पिछलों के और अपनी नेमतें तुम पर तमाम कर दे और तुम्हें सीधी राह दिखा दे, आखिर तक जो आयत है। तो जाहिर है यहां शरई शफात जो अल्लाह ताला के इदिन से होगी उसका जिक्र नहीं है, वो तो बरहक है, लेकिन यहां अपने गलत अकीदे और खुद साख्ता अदब के मयार की वजह से तर्जुमे में ही तहरीफ कर डाली और कुरानी उसूल के भी खिलाफ कि अल्लाह तज़िरु वाज़िरतु विज़्रा उख़्रा सूरतुन नज़्म की आयत 38 कि कोई बोझ उठाने वाली जान किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगी, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी कौम करीबी रिश्तेदारों बल्कि अपनी लख्त जिगर फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा तक को साफ बता दिया कि वया फातिमा तु बिन्त मुहम्मद सलीनी मिम्मा लिमा शीती इल्ला उग्नी अन्की मिन अल्लाह शैया, से बुखारी मुस्लिम वगैरह की रिवायत कि ए फातिमा बिन्त मुहम्मद मेरे माल में से जो चाहो मांग लो लेकिन अल्लाह के सामने में तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता। और बदअकीदगी में तजाद होता है और बंदा खुद फंस जाता है, मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला की फैली सिफात की तावील करने वाले अशायरा मातुरिदिया जो हमारे यहां देवबंदी बरेलवी वगैरह कहलाते हैं, वो अल्लाह की सिफत मजी और उसके बरोज कयामत आने की तावील उसके अजाब या हुक्म या निशानी से करते हैं। तो एक आयत में दोनों को अलग अलग जिक्र कर दिया गया जिसकी तावील ही मुमकिन ना रही। फरमाने वाली ताला है सूरतुल अनाम आयत 158 में هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك, वो इसके सिवा किस चीज का इंतजार कर रहे हैं कि उनके पास फरिश्ते आए या तेरा रब आए या तेरे रब की कोई निशानी आए। और अल्लाह की सिफत यद हाथ की तावील कुदरत से करते हैं, तो एक आयत में दोनों हाथों का साफ जिक्र आया है सूरतुल माईदा 64 में बल यदाहु मबसूततान युन्फिकु कैफ यशा, बल्कि उसके दोनों हाथ खुले हुए हैं खर्च करता है जैसे चाहता है। और कंजुल ईमान का तर्जुमा भी आप देखें बल्कि उसके हाथ कुशादा हैं अता फरमाता है जिसे चाहे, यहां भी दो हाथों की सिफत के इनकारी होने की वजह से बस हाथ तर्जुमा कर दिया।
कहने का मकसद ये है कि हाथ की तावील कुदरत से करने वाले दो हाथों की क्या दो कुदरत से करेंगे। बिल्कुल इसी तरह उन्होंने मंदरजा वाला जो आपने जिक्र किया सूरत गाफिर और सूरत अल-फत्ह की आयत में अपनों की बख्शिश कह दिया, लेकिन सूरत मोहम्मद में दोनों का साथ ही अलग अलग जिक्र हुआ है। दोनों का साथ ही अलग अलग जिक्र जब हुआ कि अपने जम गुनाह की और मोमिनीन और मोमिनात के अलग से बख्शिश तलब करें, तो एक नया ही तर्जुमा गढ़ लिया, अपने आम और खास की बख्शिश तलब करें। सुभान अल्लाह। सूरह मोहम्मद आयत 19 है, वस्तगफिर लिज़म्बिका वलिल्मुमिनीन वलमुमिनात। कंजुल ईमान का तर्जुमा, ए महबूब अपने खासों और आम मुसलमान मर्दों और औरतों के गुनाहों की माफी मांगो। आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीला समझ के पुकारना शिर्क है। अंबिया वलिया को गायब और वफात के बाद वसीला समझकर पुकारना कि अल्लाह ताला के पास ये हमारे सिफारशी हैं, यही मुशरिकीन का अकीदा हुआ करता था, हालांकि अल्लाह ताला ही को रब खालिक व मालिक मानते थे। फरमाने वाली ताला है, वयअबुदून मिन दूनिल्लाहि मा ला यदुरुहुम व ला यनफअहुम ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله। सूरह यूनुस की आयत 18। और ये लोग अल्लाह के सिवा ऐसों की इबादत करते हैं जो ना उनको जरर पहुंचा सकें और ना उनको नफा पहुंचा सकें, और कहते हैं कि ये अल्लाह के पास हमारे सिफारशी हैं। और फरमाया, अला लिल्लाहि दीन अल खालिस, खबरदार खालिस दीन सिर्फ अल्लाह ताला ही का हक है। والذين اتخذوا من دونه اولياء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى। और जिन्होंने इसके सिवा और औलिया बना रखे हैं, वो कहते हैं हम उनकी इबादत नहीं करते मगर सिर्फ इसलिए कि ये हमें अल्लाह से करीब करके उसका मुकर्रब बना दें। ان الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون, यकीन अल्लाह ताला उनके दरमियान इसके बारे में फैसला कर देगा जिसमें वो इख्तलाफ कर रहे हैं। इन अल्लाह ला यहदी मन हुवा काज़िबुन कफ़ार, बेशक अल्लाह ताला उस शख्स को हिदायत नहीं देता जो झूठा हो बहुत नाशुकरा। सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 3 है। चूंकि ये फिरका इसी किस्म के शिर्क अकायद रखता है, इसलिए इस आयत के तर्जुमे में मुगालता देना चाहा कि वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू अन्फुसहुम जाऊका फ़स्तग़फ़रुल्लाहा वस्तग़फ़रा लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तवाब रहीम। सूरह निसा 64। और अगर जब कंजुल ईमान का तर्जुमा है, और अगर जब वो अपनी जानों पर जुल्म करें तो ए महबूब तुम्हारे हुजूर हाजिर हों और फिर अल्लाह से माफी चाहें और रसूल उनकी शफात फरमाए, तो जरूर अल्लाह को बहुत तौबा कबूल करने वाला मेहरबान पाए। हालांकि इसमें माजी की बात हो रही है, जो कुछ मुनाफिकीन ने किया था उसके तनाजुर में जान बूझ कर इसे हाल और मुस्तकबिल का सीगा बना दिया कि बाद वफात भी यही तरीका जारी रहे। शेख अब्दुल मोहसिन हफिज़ुल्लाह फरमाते हैं कि यह आयत वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू अन्फुसहुम जाऊका फ़स्तग़फ़रुल्लाह वस्तग़फ़रा लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तवाबुर रहीम, ये आयत मुनाफिकीन के बारे में है जिसे इसका मा कबल व मा बाद यानी कॉन्टेक्स्ट सियाक व सबाक भी जाहिर करता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आना आपके हयात के साथ खास था। ये बात सही अल-बुखारी में आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की हदीस से साबित है कि आप रज़ियल्लाहु अन्हा ने जब कहा कि हाय मेरा सर, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ाकि लौ काना व अना हय्युन फ़स्तग़फ़िर लकी व अदउ अलैकी। सही बुखारी की रवायत, अगर तू मेरे जीते जी फौत हो गई तो मैं तेरे लिए बख्शिश तलब करूंगा और दुआ करूंगा। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वफात के बाद भी किसी के लिए बख्शिश तलब करते तो फिर इसमें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले फौत हों या बाद में। और बाद अहले बिदत तो इससे भी बढ़कर गुमान करते हैं, और वो ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्त मुबारक कब्र से निकाला और उनके किसी पैरोकार से मुसाफा फरमाया। इस बात के बतलान को यही काफी है कि सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ, जबकि वह उम्मत के सबसे अफ़ज़ल तरीन लोग थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि अना सैयदु वलद आदम यौम अल-क़ियामा, मैं बरोज़ क़ियामत तमाम औलाद आदम का सैयद और सरदार हूँ। व अव्वलु मन यनशक़ अन्हु अल-क़ब्र, और वह सबसे पहला शख्स हूँ जिसकी कब्र शक होगी।
अव्वल शाफिन व अव्वल मुशफ्फिन, और सबसे पहले शफात करने वाला हूँ और सबसे पहले मेरी शफात कबूल की जाएगी। सही मुस्लिम की ये रवायत है। और ये कबर का फटना मरकर जी उठने के वक्त ही होगा। अल्लाह ताला का फरमान है, थुम्मा इन्नकुम यौमल क़यामति तुबअथून, सूरह मुमिनून आयत 16। फिर बेशक तुम क़यामत के दिन उठाए जाओगे। इसी तरह शेख अब्दुल मोहसिन हफ़िज़हुल्लाह एक और मकाम पे फरमाते हैं कि जहां तक अल्लाह ताला के फरमान का ताल्लुक है, वलौ अन्नहुम ज़लमू अन्फुसहुम जाऊका, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद आपकी कबर के पास आया जाए, बल्कि इससे मुराद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात में आपके पास आया जाए, जैसा कि सहाबा किराम ने समझा था। इसे मैंने अपने रिसाले अहमियत तौहीद इबादा सफा 69 में वाज़ह किया है अपने इस कौल से कि कबर वालों की जियारत की जाए और उनके लिए दुआ की जाए, ना कि उनसे दुआ की जाए, और अल्लाह ताला से उनके लिए तलब किया जाए, ना कि खुद उनसे कोई चीज तलब की जाए। ना दुआ, ना शफात, ना नफा, ना नफे को तलब करना या दरर को दूर करने का मुतालबा किया जाए, क्योंकि ये तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला से तलब किया जाना चाहिए। अल्लाह ताला अकेला है कि जिससे दुआ की जाए और उम्मीदें रखी जाए, जबकि इसके अलावा जो है उनके लिए दुआ की जाए, ना कि उनसे दुआ की जाए। इसके दलील ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा आपसे आपके हयात में तलब करते कि वो उनके लिए दुआ फरमाए, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद आपकी बरज़खी जिंदगी में कभी ऐसा नहीं किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कबर की तरफ गए हों और आपसे दुआ की हो। यही वजह है कि जब उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में कहत साली हुई थी, तो उन्होंने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा थे, उनको बारिश तलब करने की दुआ के लिए दरख्वास्त फरमाई। चुनाचे इमाम बुखारी अपनी सही में अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत फरमाई है कि वो कहते हैं, अन्ना उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु कान इज़ा क़हतु इस्तस्क़ा बिल अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब, जब कभी उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु के जमाने में कहत पड़ता तो आप अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु अन्हु से बारिश तलबी की दरख्वास्त करते और फरमाते, فقال اللهم انا كنا نتوصل اليك بنبينا فتسقينا وانا نتوصل اليك بعم نبينا فسقنا قال فيسقون। اے اللہ, پہلے ہم تیرے پاس اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لایا کرتے تھے تو تو پانی برساتا تھا, यानी उनसे दुआ की दरख्वास्त करते बारिश होती। अब हम अपने नबी के चाचा को वसीला बनाते हैं तो तू हम पर पानी बरसा। तो अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि चुनाचा फिर खूब बारिश दिए जाते। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपकी वफात के बाद दुआ की दरख्वास्त करना रवा होता तो कभी भी उमर रज़ियल्लाहु अन्हु उन्हें छोड़कर अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ मुतवज्जा ना होते। तो यहां पर भी शेख का कलाम खत्म हुआ। इसी तरह अपने बातिल अकीदा वसीला और तवस्सुल को इस आयत से भी साबित करने के लिए अपना मनपसंद तर्जुमा किया अहमद रज़ा खान बरेलवी ने सूरतुल बकरा आयत 89 में, वलम्मा जाअहुम किताबुम मिन इंदिल्लाहि मुसद्दिकुन लिमा मअहुम वकानू मिन क़ब्लु यस्तफ्तिहून अलल्लज़ीना कफरू, और जब उनके पास अल्लाह के यहां से एक किताब आई जो उसकी तस्दीक करने वाली है जो उनके पास है, हालांकि उससे पहले उन लोगों पर फतह तलब किया करते थे जिन्होंने कुफर किया, फलम्मा जाअहुम अरफू कफरू बिही फलअनतुल्लाहि अलल काफिरीन, फिर जब उनके पास वो चीज आ गई जिसे उन्होंने पहचान लिया तो उन्होंने उसके साथ कुफर किया और काफिरों पर अल्लाह की लानत है। तो ये इसका तर्जुमा है। और आला हजरत का तर्जुमा मुलाहिजा करें, और जब उनके पास अल्लाह की वो किताब कुरान आई जो उनके साथ वाली किताब तौरात की तस्दीक फरमाती है, और उससे पहले वो इसी नबी के वसीले से काफिरों पर फतह मांगते थे, तो जब तशरीफ लाया उनके पास वो जाना पहचाना उससे मुनकर हो बैठे तो अल्लाह की लानत मुनकरों पर। फिर क्यों ना उनके फिरके वाले बदअकीदगी में मुब्तला हों और डटे रहें, जब वो तर्जुमा पढ़ते हैं कि अल्लाह ने यही फरमाया है, और बड़ी शद्दो मत से वो भी यही दलाइल पेश करके अपने जाम में हक पर समझते हैं, हालांकि इन विचारों को नहीं पता कि तफसीर तो खुजा
तर्जुमे में आला हजरत ने अपनी हवा परस्ती में बातिल अकायद को साबित करने के लिए क्या कुछ तहरीफात की हैं। अहले बिदत हमेशा वादे महकम आयात को छोड़कर मुतशाबे के पीछे लगते हैं, जैसा कि सूरत अल इमरान में अल्लाह ने उनकी निशानी बयान फरमाई है, वल्लज़ी अंज़ल अलैकल किताब मिन्हु आयातुन मुहकमातुन हुन्ना उम्मुल किताब व उखरु मुतशाबिहात। वही तो है जिसने आप पर किताब नाजिल की जिसकी बाद आयतें मुहकम है और वही असल किताब है, अलबत्ता बाद मुतशाबे हैं। فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ، तो जिन लोगों के दिलों में कजी है वो उनमें से मुतशाबिहात का इत्तबा करते हैं, उसकी टोह में पड़ते हैं ताकि फितना बर्पा करें और उसकी तावील चाहते हुए। وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ، हालांकि उसकी हकीकी तावील अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जानता। والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب، سورة آل عمران آیت 7۔ حالانکہ اس کی حقیقی تعویل اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور جو لوگ راسخ في العلم ہیں، علم پختہ ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ان پر ایمان لائے، یہ سب ہمارے رب کی طرف سے ہیں اور نصیحت تو نہیں پکڑتے مگر عقل والے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مندرجہ والا जो भी आयत तिलावत है मैंने की है तिलावत फरमाई तो साथ ही फरमाया فَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ صَمَّ اللَّهُ فَاحْذَرُوهُمْ، صحیح بخاری مسلم کی روایت، کہ جب تم دیکھو ایسے لوگوں کو جو قرآن کریم کی متشابہات کے پیچھے لگتے ہیں تو جان لو کہ یہ وہی لوگ ہیں جن کا اللہ تعالیٰ نے نام لے کر تمہیں ان سے خبردار کیا ہے، کیونکہ پہلے سے وہ ایک غلط عقیدہ دل میں بٹھا کر پھر اس کے مطابق کتاب و سنت کو توڑ مروڑ کر بیان کرتے ہیں۔ چنانچہ اس کی تفسیر کیا ہے جو سلف صالحین سے منقول ہے، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے معثور تفاسیر و روایت دیکھ لیں، جیسے تفسیر الطبری میں یہی مفہوم ہے کہ یہود مشرکین سے لڑتے وقت کہتے تھے کہ ہمارے نبی کے آنے کا زمانہ قریب ہے، پھر ان کے ساتھ مل کر ہم تمہیں تہس نہس کر دیں گے، لیکن جب وہ آئے تو اسی حسد میں کہ یہ ہم میں سے نہیں ہوئے عرب میں سے ہوئے ہیں اس کی منکر بن گئے۔ یہاں وسیلے سے دعا کی بات ہی نہیں کہ یہود کہتے تھے اے اللہ نبی کے وسیلے صدقے فتا دے، حالانکہ وہ تو اس وقت موجود نہ تھے، ہاں بلکہ وہ بھی اسی کے قائل تھے کہ جب وہ مبعوث ہوں گے زندہ حاضر تو اسباب کے تحت اللہ کی مدد سے ان کے ساتھ مل کر ہم تمہارے خلاف لڑیں گے، یہ تو بالکل اسباب کے تحت بات ہے، پھر کیا صحابہ کو یہی تفسیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائی کہ میرے وسیلے سے دعا کرو یا خود مجھے ہی پکارو غیر حاضری اور وفات کے بعد بھی اس عقیدے سے کہ میں اللہ کے حضور سفارش کروں گا اور وسیلہ بنوں گا؟ ہرگز نہیں، بلکہ تمام دعائیں اللہ سے براہ راست کرنے کا حکم دیا اور عمل بھی کر کے دکھلایا، اور صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی اور بعد میں بھی اسی پر عمل پیرا رہے، جیسا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا واقعہ پہلے گزرا، جب محکم آیات دیکھیں، جبکہ جو محکم آیات ہیں دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور بتلا دیا کہ اور ہم نے پہلے آیات میں بھی سب واضح محکم آیات پیش کی ہیں، توحید و شرک کا فرق و مشرکین کا حقیقی عقیدہ کیا تھا اس تعلق سے آپ نے اس پورے درس میں سنی ہے، تو فرمانے والی تعالیٰ وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخلین، سورہ غافر کی آیت نمبر 60، اس کو سورہ مؤمن بھی کہتے ہیں، اور تمہارے رب نے فرمایا مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کروں گا، بے شک وہ لوگ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں عن قریب ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے، اور فرمایا سورہ بقرہ آیت 186 میں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اور جب میرے بندے تم سے میرے بارے میں سوال کریں تو بے شک میں بہت ہی قریب ہوں، اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، تو میں بہت قریب ہوں، میں پکارنے والے کی دعا قبول کرتا ہوں، جب وہ مجھے پکارتا ہے تو لازم ہے کہ وہ میری بات مانے اور مجھ پر ایمان لیں تاکہ وہ ہدایت پائیں۔
और इस किस्म के वसीले और शफात के तो मुशरिकीन कायल थे और यही उनका शिर्क था। अभी सूरह यूनुस की आयत 18 जिक्र की मैंने आपके सामने, और ये लोग अल्लाह के सिवा ऐसों की इबादत करते हैं जो ना उनका कुछ बिगाड़ ही सकते हैं और ना कुछ भलाई कर सकते हैं, और कहते हैं कि ये अल्लाह के पास हमारी शफात करने वाले हैं। आप कह दीजिए कि क्या तुम अल्लाह ताला को ऐसी चीज की खबर देते हो जो अल्लाह ताला को मालूम नहीं, न आसमानों में और ना जमीन में, वो पाक और बरतर है उन लोगों के शिर्क से। जबकि शफात नबवी और दीगर औलिया और सालिहीन की बरौद क़यामत अल्लाह की इजाजत और इज़्ज़त से और जिससे वो राजी है उसके हक में शफात होना तो बरहक है और किताब सुन्नत से साबित है, मगर इस बरहक शफात का बस उनवान इस्तेमाल करके बातिल शिरकिया और बिदिया शफात और वसीले का अकीदा का जो है अकीदत तो मोहब्बत मोहब्बत नबी औलिया के नाम से प्रचार किया जाता है। आप तफसील के लिए हमारी वेबसाइट पर मकालात पढ़ सकते हैं कि शफीउल मुज़नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 6 शफातें, शख्स आल फौदान हफिज़ुल्लाह का मकाला, इसी तरह बरोज़ क़यामत शफात पर ईमान लाना जो शेख रवी अल-मदखली हफिज़ुल्लाह की शरह है उसूल सुन्ना इमाम अहमद बिन हंबल पर, और उसके अलावा आयतुल कुर्सी की तफसीर भी जो हमने शाया की है उसमें आप देख सकते हैं। मुशरिकीन के इसी अकीदे का इज़हार तो खुद इस आयत के तर्जुमे से जाहिर है जो साहिब कंज़ुल ईमान ही ने किया है कि उलाइकल्लज़ीना यदउना यतगूना इला रब्बिहिमुल वसीला अय्युहुम अक़रबु वयर्जूना रहमतहु वयखाफूना अज़ाबह इन अज़ाब रब्बिका काना महज़ूरा सूरतुल इसरा या बनी इसराइल की आयत 57। कहते हैं कि वो मकबूल बंदे जिन्हें ये काफिर पूजते हैं वो आप ही अपने रब की तरफ वसीला ढूंढते हैं कि उनमें कौन ज्यादा मुकर्रब है, उसकी रहमत की उम्मीद रखते और उसके अजाब से डरते हैं, बेशक तुम्हारे रब का अजाब डर की चीज है। आगे इनकी गुमराहियों में से अल्लाह ताला की सिफत इस्तवा की तावील, अल्लाह ताला की सिफत इस्तवा का बाज़ जगह तो वही तर्जुमा किया कि मुस्तवी हुआ जैसा कि शान के लायक है, मगर जानना चाहिए कि इस तरह से गैर सलफी मुखविदा भी करते हैं जबकि उनकी नीयत इसके माने तक को तस्लीम ना करते हुए उसकी तफवीद यानी अल्लाह के सुपुर्द करना होती है और बोहतान बांधते हुए उसे ये सलफ का मजहब बावर करवाते हैं, हालांकि उनका मजहब इनके मानी को और अफ़आल इलाही को तस्लीम करते हुए इसकी हकीकत को अल्लाह ताला के सुपुर्द करना है। जैसा कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह का मशहूर वाक्या है कि इस्तवा मालूम है लेकिन कैफियत मजहूल है, जैसा कि अल्लाह ताला का फरमान है वजअ रब्बुका वल मलकु सफ्फन सफ्फा सूरतुल फजर आयत 22, और तेरा रब आएगा और फरिश्ते जो सफ दर सफ होंगे। इसमें चूंकि अल्लाह ताला की फैली सिफत मजी यानी आने को जैसा कि उसकी शान के लायक है ये नहीं मानते लोग, लिहाजा तर्जुमा ये किया गया कंज़ुल ईमान में और तुम्हारे रब का हुक्म आए और फरिश्ते कतार कतार। लेकिन जैसा कि पहले हमने मिसाल में बयान किया था दूसरी आयत में जिसमें रब के आने और उसकी निशानियों के आने का अलहदा जिक्र है सूरह अनआम आयत 158, हल यंज़ुरून इल्ला अन तातियहुमुल मलाइकतु औ यातिया रब्बुका औ यातिया बादु आयाति रब्बिक, वो इसके सिवा किस चीज का इंतजार कर रहे हैं कि उनके पास फरिश्ते आए या तेरा रब आए या तेरे रब की कोई निशानी आए। यहां चूंकि फंस रहे थे कि रब के आने और उसकी आयात निशानियां हुक्म वगैरह के आने का अलग जिक्र है तो फिर पैंतरा बदलकर खुद साख्ता तर्जुमा कर दिया कंज़ुल ईमान में काहे के इंतजार में है मगर ये कि आए उनके पास फरिश्ते या तुम्हारे रब का अज़ाब या तुम्हारे रब की एक निशानी आए। दूसरी जगह अल्लाह ताला के आसमानों पर होने के सही अकीदे से बचते हुए वही अले बिदत की तावील अला तर्जुमा किया सूरतुल मुल्क आयत 16 में आमीन तुम मन फिस समाई यख्सिफ बिकुमुल अर्ध फइदा हिया तमूर, क्या तुम से बेखौफ हो गए हो जो आसमान में है कि वो तुम्हें जमीन में धसा दे तो अचानक वो हरकत करने लगे। इसका तर्जुमा क्या करते हैं, क्या तुम इससे निडर हो गए जिसकी सल्तनत आसमान में है कि तुम्हें जमीन में धसा दे जब ही वो कांपती रहे।
वही आशायरा मातुरिदिया वाला मामला के इस्तवा बुलंद होने का माना इस्तौला गलबा पाना से देने की कोशिश की, लिहाजा उनका बाज जगह अर रहमान अलल अर्श इस्तवा का माना वो बड़ी महर वाला उसने अर्श पे इस्तवा फरमाया जैसा उसकी शान के लायक है सूरह ताहा आयत 5 वगैरह में कंजुल ईमान में जो तर्जमा है से धोखा नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसके पीछे वही मुफव्विला वाला मुगालता पिनहा है। एक और बदअकीदगी हयातुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बातिल अकीदा, बरेलवियों का यह गुमराह कुन अकीदा है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बल्कि दीगर अंबिया किराम अलैहिस्सलाम पर भी महज वादा इलाही की वफा के लिए एक आन को मौत तारी हुई, अब वो कबर की बरज़खी नहीं बल्कि दुनियावी जिंदगी की मानिंद हिस्से तौर पर जिंदा हैं और तसर्रुफ फरमाते हैं और विदातियाना महफिल मिलाद या हमारे बुजुर्गों वगैरह के पास तशरीफ लाते हैं, बल्कि उन्हें फौज शुदा समझना गुस्ताखी है और यूं कहना चाहिए कि उन पर जाहिरी मौत तारी हुई थी बस उन्होंने दुनिया से पर्दा फरमा लिया, हालांकि हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। ये अलग बात है कि कोई अदाब कबर में मुबतला होता है और कोई आला दर्जात और नेमतों से बहरावर होता है, और अम्बिया सिद्दीकीन शहदा सालहीन तो बरज़खी हयात का तो सबसे आला बरज़खी हयात में है, बल्कि एहतराम में शहदा को मुर्दा तक कहने से मना फरमाया। हाँ अलबत्ता अपने रब के पास है इस बरज़खी हयात का तुम्हें शऊर नहीं, ये नहीं कि हमें पता है अब वो अल्लाह ताला की सिफात से मुत्तसिफ होकर नऊज़ु बिल्लाह हाजत रवा मुश्किल कोशा फरियाद रस इल्म गैब रखते हुए अर्जियां और दुहाइयां सुनकर बिगड़ी बनाने वाले बन चुके हैं और से आजम बन चुके हैं, सब शिर्क अकायद है। चुनाचा वाज़े तौर पर कुरान और सुन्नत और सहाबा किराम और रदियल्लाहु अन्हुम का यही अकीदा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा चुके हैं, ऐसा नहीं कि वो दुनियावी हयात की तरह हयात हैं जैसा कि हयातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अकीदा रखने वाले कहते हैं। जैसे अल्लाह ताला ने सूरह ज़ुमर में फरमाया इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितुन सूरह ज़ुमर आयत 30 बेशक तुम भी मय्यत हो जाने वाले हो और ये लोग भी मय्यत हो जाने वाले हैं, और सूरह आल इमरान में फरमाया आयत 144 वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल और नहीं है मोहम्मद मगर एक रसूल ही कद खालत मिन क़ब्लिहि रसूल जैसा कि बेशक उनसे पहले कई रसूल गुजर चुके हैं अफा इम्माता व क़तिल इन्क़लबतुम अला आक़ाबिकुम तो क्या अगर वो फौत हो जाए या उन्हें कत्ल यानी शहीद कर दिया जाए तो तुम अपनी एड़ियों पर फिर जाओगे, और सूरह अंबिया में फरमाया आयत 34 और 35 में वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल खुल्द हमने तुमसे पहले भी किसी बशर को हमेशगी नहीं दी अफा इम्मिता फहुमुल खालिदून बस अगर तुम पर मौत आ जाएगी तो क्या ये मुखालिफिन हमेशा जिंदा रहेंगे, खुल्लू नफ्सिंदातुल मौत हर नफ्स को मौत का मजा चखना है, और सूरह रहमान आयत 26 और 27 में फरमाया कुल्लु मन अलैहा फान कायनात में जो कुछ है फना होने वाला है वह यबका वज्हु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम और तेरे रब ज़ुल जलाल वल इकराम का चेहरा ही बाकी रहने वाला है उसकी जात उसका चेहरा, और इन कथीर अहदीथ का क्या जवाब देंगे जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात और दफनाए जाने का जिक्र है, और ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि आपने फरमाया अना अव्वलु मन तंशक्कु अन्हुल अर्दु यौमल क़ियामा ये हदीस पहले भी गुजरी सही बुखारी वगैरह की रवायत कि क़ियामत के दिन सबसे पहले मेरी खबर को शक किया जाएगा। इसके अलावा सहाबा किराम रदियल्लाहु अन्हुम का अकीदा आप देखें मुलाहिज़ा करें, वफात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक उम्मत के सबसे अफजल खलीफा अव्वल अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का अकीदा और सारे सहाबा का उससे राजी होना इस पर इजमा। तवील हदीस है इसके अरबी इबारात को छोड़ के मैं इसका तर्जुमा आपके सामने पेश करता हूं जो कि सही बुखारी की रवायत है कि उरवा बिन ज़ुबैर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब वफात हुई तो अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु उस वक्त मक्का में सुनह में थे, इस्माइल ने कहा यानी अवाली के एक गांव में, बस उमर रज़ियल्लाहु अन्हु उठकर ये कहने लगे कि अल्लाह की कसम रसूलुल्लाह
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात नहीं हुई। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि उमर रज़ियल्लाहु अन्हा कहा करते थे, अल्लाह की कसम उस वक्त मेरे दिल में यही ख्याल आता था कि अल्लाह ताला आपको जरूर इस बीमारी से अच्छा करके उठाएगा और आप जरूर उन लोगों के हाथ और पांव काट देंगे जो आपकी मौत की बातें करते हैं। इतने में अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा तशरीफ लाया और अंदर जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर से कपड़ा उठाया और बोसा दिया, फरमाया मेरे माँ बाप आप पर फिदा हों, आप जिंदगी में भी पाकीज़ा थे और वफात के बाद भी, और उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, अल्लाह ताला आप पर दो मरतबा मौत हरगिज सारी नहीं करेगा। ये उस आयत की तरफ इशारा है क्योंकि फरमाने इलाही है सूरतुल इसरा आयत 74-75 में, वलाउला अन सबतनाका लकद कित तरकनु इलैहिम शैयन क़लीला इदन लअज़क़नाका ज़िहफ़ल हयाति وَضِعْفَ الْمَمَاتِ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ عَلَيْنَا نَصِيرًا। और अगर हम आपको साबित कदम ना रखते तो यकीनन करीब था कि आप कुछ थोड़ा सा उनकी तरफ माइल हो ही जाते, इस सूरत में हम जरूर आपको दुगनी जिंदगी और दुगनी मौत का मजा चखाते हैं, फिर आप अपने लिए हमारे खिलाफ कोई मददगार ना पाते। इस आयत में नबी मनस से हटकर मनाहिज अपनाने वालों के लिए भी एक तनवी है। बहरहाल अब अगर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने यह फरमाया और इसके बाद आप रज़ियल्लाहु अन्हु बाहर आए और उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु से कहने लगे, ए कसम खाने वाले जरा तामुल कर। फिर जब अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने गुफ्तगु शुरू की तो उमर खामोश बैठ गए। अबू बकर ने पहले अल्लाह की हमद व सना बयान की, फिर फरमाया खबरदार लोगो, देखो जो कोई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था तो उसे मालूम होना चाहिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो चुकी है, और जो शख्स अल्लाह की इबादत करता था तो अल्लाह ताला हमेशा जिंदा है, उसे मौत कभी नहीं आएगी। अला मन काना यअबुदु मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फइन्न मुहम्मदन क़द मात वमन काना यअबुदुल्लाह फइन्न अल्लाह हय्युन ला यमूत। फिर आपने ये आयतें पढ़ी, इन्नका मय्यितुन वइन्नहुम मय्यितुन, और दूसरी वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल आखिर तक जो आयात हैं जिनका माना है कि बेशक आप भी मैयत हो जाने वाले हैं और ये लोग भी मरने वाले हैं। सूरह जुमर के आयत 33 और फरमाया सूरह आल इमरान आयत 144 में, और नहीं है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगर एक रसूल ही, जैसा कि बेशक उनसे पहले कई रसूल गुजर चुके हैं, तो क्या अगर वो फौत हो जाएं या कत्ल शहीद कर दिए जाएं तो तुम अपनी एड़ियों पर फिर जाओगे, और जो शख्स अपनी एड़ियों के बल फिर जाए तो वो अल्लाह को कभी कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा, और अल्लाह अन करीब शुक्रगुजार बंदों को बदला देने वाला है। तो रावी ने बयान किया कि यह सुनकर लोग फूट फूट कर रोने लगे। रावी ने बयान किया कि अंसार सकीफा बिन सादा में साद इब्ने उबादा रज़ियल्लाहु अन्हु के पास जमा हो गए और कहने लगे कि एक अमीर हम में से होगा और एक अमीर तुम महाजरीन में से होगा, दोनों मिलकर हुकूमत करेंगे। फिर अबू बकर उमर बिन खत्ताब और अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु अन्हु उनकी मजलिस में पहुंचे। उमर ने गुफ्तगू करनी चाहिए लेकिन अबू बकर ने उनसे खामोश रहने के लिए कहा। उमर कहा करते थे कि अल्लाह की कसम मैंने ऐसा सिर्फ इस वजह से किया था कि मैंने पहले ही से एक तकरीर तैयार कर ली थी जो मुझे बहुत पसंद आई थी, फिर भी मुझे डर था कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की बराबरी उससे भी नहीं हो सकेगी। फिर अबू बकर ने इंतहाई बलागत के साथ बात शुरू की। उन्होंने अपनी तकरीर में फरमाया कि हम कुरैश उमरा हैं और तुम जमात अंसार वज़रा हो। इस पर हब्बाब बिन मुनज़िर रज़ियल्लाहु अन्हु बोले कि नहीं, अल्लाह की कसम हम ऐसा नहीं होने देंगे, एक अमीर हम में से होगा और एक अमीर तुम में से होगा। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि नहीं, हम उमरा हैं तुम वज़रा हो। वजह यह है कि कुरैश के लोग सारे अरब में शरीफ खानदान शुमार किए जाते हैं, उनका मुल्क यानी मक्का अरब के बीच में है, तो अब तुमको इख्तियार है या तो उमर की बैत कर लो या अबू उबैदा बिन जर्राह की। उमर ने कहा नहीं, बल्कि हम आप की ही बैत करेंगे क्योंकि आप हमारे सरदार हैं, हम में सबसे बेहतर हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक आप हम सबसे ज्यादा महबूब हैं। चुनाचा उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनका हाथ पकड़ा और उनके हाथ पर बैत कर ली। फिर सब लोगों ने बैत की। इतने में किसी की आवाज आई कि साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु अन्हु को तुम लोगों ने मार डाला। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया उन्हें अल्लाह ने मार डाला। और अब्दुल्ला बिन सालिम जुबैदी से नकल किया, उन्होंने कि अब्दुर्रहमान कासिम ने बयान किया, उन्हें कासिम ने खबर दी, उनसे आयशा रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر وفات سے پہلے اٹھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ میرے رفیق اعلیٰ، مجھے رفیق اعلیٰ میں داخل کر۔ آپ نے جملہ تین مرتبہ فرمایا اور راوی نے پوری حدیث بیان کی۔ عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما دونوں ہی کے خطبوں سے نفع پہنچا۔ عمر نے لوگوں کو ڈرایا کیونکہ ان میں بعض منافقین بھی تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس طرح غلط افواہیں پھیلانے سے ان کو باز رکھا۔ اور بعد میں ابو بکر رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو ہدایت کی راہ دکھا دی اور اس حق سے انہیں روشناس کروا دیا جو ان پر لازم تھا، یعنی اسلام پر قائم رہنا۔ اور وہ یہ آیت تلاوت کرتے ہوئے باہر ہے، وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ رسول، سے لے کر الشاکرین تک جو آیتیں لوگ یہ پڑھتے پڑھتے باہر نکلتے ہیں۔ اسی طرح وفات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا عقیدہ اور اجماع صحابہ، یہ بھی حدیث ہے، طویل حدیث ہے۔ سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ، یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے، روایت کرتے ہیں کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے انہوں نے فرمایا کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ مجھے بزرگ بدری صحابہ کے ساتھ مجلس میں بٹھاتے تھے، بعض جیسے عبد الرحمن عوف رضی اللہ عنہ کو اس پر کچھ اعتراض ہوا۔ انہوں نے عمر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ انہیں آپ مجلس میں ہمارے ساتھ کیوں بٹھاتے ہیں، حالانکہ ان کے جیسے تو ہمارے بھی بچے ہیں، انہیں تو نہیں بٹھاتے۔ اس پر عمر نے کہا اس کی وجہ تمہیں معلوم ہے۔ پھر انہوں نے ایک دن ابن عباس رضی اللہ عنہ کو بلایا اور انہیں بزرگ بدری صحابہ کے ساتھ بٹھایا۔ ابن عباس نے کہا کہ میں سمجھ گیا کہ آپ نے مجھے انہیں دکھانے کے لیے بلایا ہے۔ پھر ان سے پوچھا اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد کے متعلق تمہارا کیا خیال ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح، آخر تک کہ جب اللہ کی مدد اور فتح آ پہنچی۔ تو بعض لوگوں نے کہا جب ہمیں مدد اور فتح حاصل ہوئی تو اللہ کی حمد اور اس سے استغفار کا ہمیں اس آیت میں حکم دیا گیا ہے۔ کچھ لوگ خاموش رہے اور کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر آپ نے، یعنی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے مجھ سے پوچھا کہ اے ابن عباس، کیا تم بھی یہی کہتے ہو؟ میں نے عرض کیا کہ نہیں۔ پوچھا تو پھر کیا کہتے ہو؟ میں نے عرض کی کہ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی طرف اشارہ ہے، اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی چیز بتائی ہے اور فرمایا کہ جب اللہ کی مدد اور فتح پہنچی، یعنی پھر یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی علامت ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کی پاکی و تعریف بیان کیجئے اور اس سے بخشش مانگا کیجئے، بے شک وہ بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے۔ عمر رضی اللہ عنہ نے اس پر کہا میں بھی وہی جانتا ہوں جو تم نے کہا۔ کنز الایمان میں موت و وفات کو انتقال سے تعبیر کیا ہے اور انہی کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں بھی عام ہے۔ بظاہر معنی تو مناسب ہے کہ اس دار فانی سے برزخ میں منتقل ہونا انتقال ہے، لیکن اس کے بھی پیچھے ان کی بدعقیدگی کار فرما ہے، کیونکہ یہ وفات کے لفظ کو، جو کہ کتاب و سنت سے ثابت ہے، بے ادبی سمجھتے ہیں، تو یہ انتقال کا یا پردہ فرما لیا کا لفظ استعمال کرتے ہیں اور کرواتے ہیں، حالانکہ اسے معنی کے اعتبار سے کوئی شرف و ادب اگر تصور کروانا ہے تو یہ سب کو ہی حاصل ہے۔ کافر بھی انتقال ہی کرتا ہے اس طور پر کہ وہ دنیا سے اب برے عذاب کی طرف منتقل ہو گیا ہے۔ لفظ تو ایک ہے، البتہ حقائق و انجام مختلف ہیں، لیکن چونکہ اس کے پیچھے وہی حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم والا غلط عقیدہ ہے، لہذا اپنے تراجم سے اس تفریق کو خود ہی واضح کر دیتے ہیں۔ باقی ساتھ میں تفسیر خزائن العرفان بھی دیکھ لیں تو آپ کو ان کے اس عقیدے میں کوئی شک باقی نہیں رہ جائے گا۔ سورہ آل عمران والی آیت کا ترجمہ کیا، اور محمد تو ایک رسول ہیں، ان سے پہلے اور رسول ہو چکے ہیں، تو کیا اگر وہ انتقال فرمائیں یا شہید ہوں تو تم الٹے پاؤں پھر جاؤ گے، کنز الایمان کا یہ ترجمہ ہے۔ اور سورہ زمر والی آیت کا ترجمہ ہے، بے شک تمہیں انتقال فرمانا ہے اور ان کو بھی مرنا ہے، سورہ کنز، یہ کنز الایمان کا ترجمہ ہے۔ دونوں میں تفریق کی انہوں نے اسی عقیدے کے تحت۔ آخر میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو ایسے بدعقیدہ شر پسند لوگوں کے شبہات اور مغالطوں سے بچا کر کتاب و سنت پر صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وسلم کے عقیدے اور منہج کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرمائے، توحید پر، سنت پر قائم رکھے اور ہر قسم کے شرک، بدعات، خرافات، گمراہیوں سے مسلمانوں کو بچا کے رکھے۔ وسبحانک اللہم وبحمدک،
اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. توحيد خالص.